Hello student, class 6. Now I am going to here to represent yourself as a science subject, and you know the topic is sorting material into the groups, and it is the according to the NCERT this one is class 6 and chapter number 4, and you have to study through the this topic, that is a sorting material into group. So what is mean of the sorting? Sorting, that means separation, that means to separate to one another, sorting materials into groups. Groups means whatever the identity or identical material has to be just grouped, it has to be grouped into the different manners. So in that sense we have to know about sort out. You know very well, most of the time some people ask about the sort out. Have you sort out this problem or not? That means what? These sorting are sort out. That means two different type of topics over there. Sorting is another thing. Sorting is just about two separating something. Whatever we have to separate, that is called as sorting. Why we need to sorting or classified or maybe grouped into different? Because of their particular type of properties. Suppose you have a different type of pens, copy, pencils, erasers, sharpeners, whatever, etc. These are the different kinds of the material. This is made up of a different type of a material. So it has to be identify according to their properties or the liabilities. So this, there is a need of classification of a different group. Suppose some material are made up of a plastic, some material are made up of a wood, some material are made up of a steel, iron, nickel, copper, chromium, whatever it is. These are different types. As you know, table, chair, blackboard, chalk, duster, books, this building material, the windows, there are the different type of a material, but they are a form of a different manners. So it has to be classified into particular groups or class. Why? Because for identification of a particular type of a things or a material, that has to be classified into this group, into this group, into this group. Here some sorting you can do on the basis of the properties of material which is used. That means कि कुछ materials को हम लोग क्या कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं. कैसे? उनके properties कि वो किस चीज से बनी हुई है, या material which is used कि उनमें कौन सा material लगा हुआ है. इस basis पे हम इसको क्या कर सकते हैं, use कर सकते हैं या separate कर सकते हैं, identify कर सकते हैं, sorting कर सकते हैं. क्यों कहा गया कि sorting materials to group? क्योंकि हमें जरूरत है कि डिफरेंट मटेरियल है, उनको डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल को क्या करेंगे, अलग करना, सेपरेट करना, यही होता है sorting करना. आपके घर पे बहुत सारे बुक्स को प्लेस करने, बुक्स की प्लेस अलग होती है, शूज के लिए प्लेस अलग होती है, आपके चॉक के लिए अलग होता है, पेन के लिए अलग होता है. तो डिफरेंट क्या है, मटेरियल है, और उनको डिफरेंट डिफरेंट तरह पे अलग अलग जगह पे रखा जाता है. अज्यूम करिए कि अगर आपके पास शुगर है और सॉल्ट है, तो शुगर और सॉल्ट को अलग अलग बॉक्सेस में रखते हैं. व्हाई देयर इज नीड ऑफ टू डू दिस? बिकॉज ऑफ दैट, फॉर देयर आइडेंटिफिकेशन, दिस वन इज अ शुगर एंड दैट वन इज सॉल्ट. सो ऑन दैट रिगार्डिंग, डिफरेंट मटेरियल यू हैव एट योर होम, नॉट ओनली योर होम, एनीवेयर एल्स द मटेरियल इज बींग डिस्टर्ब्ड और माइट बी they are having in a improper manner, so they has to be identified.
There is a very important and a simple example you have to go through in kabaddi wala. देखा होगा कबाड़ वाले जितने होते हैं वो सारे मटेरियल को, शीशे को अलग रखते हैं, प्लास्टिक को अलग रखते हैं, लोहे को अलग रखते हैं, कॉपर को अलग रखते हैं, एल्युमिनियम को अलग रखते हैं, स्टील को अलग रखते हैं, और ऐसे जितने भी मटेरियल उनको क्या करते हैं, अलग रखते हैं. क्यों? क्योंकि उनको एकदम ईजी वे में क्या करेंगे, वो उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं. ऐसे ही अगर हम डिफरेंट मटेरियल्स को देखते हैं तो उन मटेरियल्स को आइडेंटिफाई करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट है किसकी, क्लासिफिकेशन की. क्लासिफिकेशन का मतलब है उनको क्लासिफाई करना, मतलब ग्रुप में डिवाइड करना या उनको सेपरेट आउट करना. तो इस बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि जितने भी मटेरियल हैं उनको हम या तो उनके फिजिकल अपीयरेंस पे कर सकते हैं या उनके जो मटेरियल यूज्ड है उनको फॉर्मेशन, उनको बॉन्ड करने के लिए, इनको बनाने के लिए, उस बेसिस हम क्या करेंगे, उनको अलग कर सकते हैं, शॉर्ट आउट या शॉर्ट लिस्टिंग कर सकते हैं या उसको शॉर्टिंग कर सकते हैं. अब जितने भी आप देखेंगे, आप अपने बैग में जब भी कोई बुक्स, कॉपी, पेन, पेंसिल सभी चीज़ें रखते हैं तो कॉपी का रखने का अलग प्लेस होगा, बुक को रखने का प्लेस अलग होगा, आपके ज्योमेट्री बॉक्स का रखने का प्लेस अलग होगा, पेन को रखने का प्लेस अलग होगा, और जो छोटी छोटी किताबें होती हैं उनको अलग रखते हैं चैम्बर में, बड़ी वाली किताबें अलग चैम्बर में, कॉपी का भी यही रूल होता है. तो हमारे लिए ये रिक्वायरमेंट है कि जितने भी सॉर्टिंग होते हैं मटेरियल के, उनके बेसिस क्या है, उनकी बेसिस ये है कि वो किस चीज़ से बने हैं या कौन से मटेरियल से वो फॉर्म हुए हैं. तो इस बेसिस हम कह सकते हैं कि जितने भी मटेरियल हैं उनको उसके बेसिसिटी पे, उनकी प्रॉपर्टीज़ पे या उनके लाइबिलिटीज़ पे क्या कर सकते हैं, हम लोग अलग कर सकते हैं. कैसे? कि सपोज करिए कि हमारे पास एक चौक है, एक डस्टर है, एक पेन है, बुक है, सबको हम क्या करेंगे, अलग अलग करेंगे. लेकिन किस बेसिस पे? चौक किसी अदर मटेरियल से बना है, इसको हम अलग रखेंगे. बुक किसी अदर मटेरियल का बना, उसको अलग रखेंगे. डस्टर कोई अदर मटेरियल का बना, उसको अलग रखेंगे. सो द क्वेश्चन इज व्हाई देयर इज अ नीड ऑफ क्लासिफिकेशन और सॉर्टिंग मटेरियल्स. दिस इज व्हाई, बिकॉज वी कैन आइडेंटिफाई यूजली, आइडेंटिफाई इजली ईच ऑफ द प्रोडक्ट वट एवर इज प्रेजेंट इन आवर सराउंडिंग्स. दैट मटेरियल शुड बी कंटेन नॉट ओनली वन टाइप ऑफ अ मटेरियल. दे माइट बी समटाइम मैन्युफैक्चर आर फॉर्म्ड बाई टू डिफरेंट मटेरियल्स. If the material are same kind, they has to be formed by the different manners. Suppose करिए कि अगर हमारे पास बॉल है, और वो बॉल किसकी हो सकती है, ग्लास की भी फॉर्म हो सकती है, आयरन की भी बॉल हो सकती है, स्टील की, एल्युमिनियम की, या डिफरेंट अदर मटेरियल की. लेकिन जब हम उनको आइडेंटिफाई करना शुरू करेंगे तो वो उनके आइडेंटिफाई करेंगे किस पे बेसिस पे, कि वो ग्लास का है, एल्युमिनियम का है, स्टील का है, कॉपर का है, जिसका भी है उसको क्या करेंगे, अलग अलग आइडेंटिफाई करेंगे. तो जब हमसे कोई पूछेगा तो हम बता देंगे ये इस चीज़ से बना हुआ है या इसमें कौन सा मटेरियल लगा हुआ है. तो इसको हम लोग और आगे बढ़ते हुए पढ़ेंगे. सो स्टूडेंट, हम इसको कंटिन्यू करेंगे. ये मटेरियल्स, सबसे पहले क्या है मटेरियल्स? मटेरियल्स दैट मीन्स whatever the substance can be formed or manufactured, this has to be formed due to the combination or constructions or conjoined or joining to one another substance to each another. Assume if there is a cloth, the cloth materials, what are the cloth materials? They are the fiber, different type of a fiber has to make the cloth. And the cloth may be the different kinds or different types. Cloth के भी different types हैं. कैसे हम उनको पहचानेंगे? Cotton कौन सा है, woolen कौन सा है, silk कौन सा है, या और भी अदर बहुत सारे हैं जो leather है. तो इस तरह के different materials हैं, different different types के. उनको हम क्या करें, कैसे categorize करें, कैसे उनको analyze करें कौन से material हैं. एक example ये है कि बहुत सारे
मटेरियल मिलकर के एक शेप या एक जैसा फॉर्मेशन कर सकते हैं। जैसे एक कप का फॉर्मेशन होता है या कप बनता है, तो कप को बनाने के लिए हम प्लास्टिक का भी यूज कर सकते हैं, प्लास्टिक से बन सकता है, आयरन का बन सकता है, स्टील का बन सकता है, एल्यूमिनियम का बन सकता है, बहुत सारी चीजें इससे बन सकती है। तो एक ही स्ट्रक्चर को बहुत सारे मटेरियल से बनाया जा सकता है, या फिर ये कहें कि बहुत सारा मटेरियल सिर्फ एक ही मटेरियल, बहुत सारा स्ट्रक्चर सिर्फ एक मटेरियल से बनाया जा सकता है, और वो मटेरियल क्या है? अज्यूम करिए कि अगर आपके पास कॉटन क्लॉथ है, तो कॉटन से क्या बन सकता है? कॉटन से पैंट, शर्ट, जैकेट, अंडरगार्मेंट, सॉक्स, कैप्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी चीजें बन सकती हैं। किससे? सिर्फ एक मटेरियल से, और बहुत सारे मटेरियल से एक जैसा प्रोडक्ट बन सकता है। तो दीज आर द सिंपल टाइप ऑफ मटेरियल। कभी कभी ऐसा होता है कि दो चीजों से मिल करके कोई मटेरियल बना होता है, दो चीजें, कोई दो मटेरियल मिल करके किसी एक ऑब्जेक्ट को क्या कर सकता है? बना सकता है, कोई सॉल्यूशन बनाना हो तो सॉल्यूशन बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? दो या दो से ज्यादा भी हो सकते हैं। तो हम क्या करेंगे इसके लिए? सॉल्वेंट और सॉल्यूट, दो लेंगे तो ये सॉल्यूशन का फॉर्मेशन हो सकता है। ऐसे ही बहुत सारे ऐसे मटेरियल हैं जिनको डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर में हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं, बना सकते हैं। अदर कंसर्न में हम पढ़ें कि क्या मटेरियल की प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, कैसे मटेरियल को हम लोग पहचानेंगे। मटेरियल कैन बी ऑफ डिफरेंट टाइप्स। मटेरियल मे बी हैव, कैसे हो सकते हैं ये? लस्चरस हो सकते हैं। लस्चरस मींस व्हाट? लस्चर, दैट मींस दे हैव सम शाइनिंग प्रॉपर्टीज। लस्चर अगर शाइन करते हैं तो मटेरियल हो सकते हैं। कुछ ऐसे हैं जो नॉन लस्चरस हो सकते हैं, दैट मींस दे डू नॉट हैव एनी शाइनिंग प्रॉपर्टीज। What are the material that can have lustrous property? You can see iron, aluminium, steel, copper, even steel. These are the material that have the shining property, or we can say they are the lustrous material. But in comparison to that, there is plastic, wood, and the carbonic materials, organic material you can say, they do not have any lustrous properties or any shining properties. So they may have the different criteria to define their self. So these material that have the shining properties, or they has to be appear as a shining shine, this could be placed into the lustrous. And those material that do not have any shining on their physical appearance, they are said to be non-lustrous. So in this concern, we will have to know about
the lustrous and non lustrous material. Okay guys, next video में हम लोग आगे की बात करेंगे. Good luck. Yeah.